السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي أعطانا حفلة والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد قرة العيون والفؤاد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وعلماء ملته وأولياء أمته إلى يوم التناد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ضدا صدق الله العظيم قادري يم ناري عظم میزنم دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم میزنم قادری کر قادری رکھ قادری میں اٹھا قدر ابدل قادر قدرت نما کے واسطے حضرات گرامی وقار میرے اور آپ کے لیے یہ مشترکہ خوش نصیبی ہے کہ اس وقت ہم اللہ کے پاکیزہ اور مقدس گھر میں بیٹھ کر اللہ اور اس کے رسول اور اس کے رسول کے محبوبوں کا تذکرہ کرنے اور سننے جا رہے ہیں. رب قدیر کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. محفل پاک کا جو انتساب ہے جو نسبت ہے اس محفل کو وہ دو کار خیر سے ہے. پہلی بات تو یہ کہ سرکار تاج الشریعہ نور اللہ مرقدہ کے عرس پاک کی تقریب ہے اور دوسرا کچھ احباب کی شادیاں ہیں ان کا عقد نکاح کر انشاءاللہ ہونا ہے. ان دو چیزوں کی مناسبت سے اس محفل پاک کا انعقاد کیا گیا ہے. مولا تعالی جو شادیاں ہو رہی ہیں اس بندن اور اس رشتے کی وجہ سے
زوجین کے درمیان محبت اور پیار پیدا فرمائے اور اس عرس پاک کی تقریب کی وجہ سے ہم سب کو سرکار تاج و شریعہ کے فیضان سے مالا مال فرمائے۔ آپ حضرات جب آئی گئے ہیں اور بیٹھے ہوئے ہیں، تھوڑا سا ماحول بنائیے اور اپنی بیداری کا ثبوت دیجئے تاکہ آپ کے حرکات و سکنات سے مجھے لگے کہ آپ واقعتاً دل جمعی کے ساتھ میری گفتگو کو سننے کے لیے آئے ہیں۔ گرچہ زبان میری ہے مگر فرمان اللہ اور اس کے رسول کا ہوگا جو آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ اسی جیتے جاگتے ماحول میں بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں خلوص کے ساتھ نہایت ادب و احترام کے ساتھ درود و سلام کا ہدیہ پیش کریں۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ ایک بار نبی آل نبی پہ محبت کے ساتھ پڑھ لیں، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ میں نے دوسری بار درود پاک آل محمد پر اس لیے پڑھوایا کہ مجھے علامہ ابن حجر حیتمی شافعی مکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی کتاب السوائق المحرقہ کے حوالے سے ایک روایت یاد آتی ہے کہ آپ نے سرکار علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیث کو نوٹ کیا ہے، نقل کیا ہے۔ میرے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، لا تصلوا علی الصلاۃ البتراء، اے میرے امتیوں مجھ پر یہ انکمپلیٹ اور آدھا درود نہ پڑھا کرو۔ صحابہ اکرام نے عرض کی، ما ہی الصلاۃ البتراء، حضور یہ آدھا درود کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، انتم تقولون اللہم صلی علی محمد و تم سکون، تم بس اتنا کہو اللہم صلی علی محمد اور اس کے بعد اپنی زبان کو بند کر لو تو یہ آدھا ہے۔ پورا درود کیا ہے؟ فرمایا، انتم تقولون اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ پورا درود پاک ہے، آپ جب پڑھا کریں تو اس لیے کہ اہل بیت پر درود پڑھنے کی وجہ سے مصطفیٰ کا درود اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جاتا ہے اور سرکار علیہ السلام بھی اس عمل کو پسند فرماتے ہیں۔ بہت زیادہ آپ سے مطالبہ تو نہیں کروں گا، لیکن ایک حدیث پاک آپ کے گوش گزار کر دیتا ہوں، اس کے بعد فیصلہ آپ کے ہاتھ ہے۔ میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا، اول من یدعا الی الجنۃ یوم القیامہ الذین یحمدون اللہ تبارک و تعالی فی السراء والضراء۔ فرمایا، قیامت کے دن جن لوگوں کو سب سے پہلے جنت کی طرف بلایا جائے گا وہ لوگ ہوں گے جو خوشی میں بھی اللہ کی تعریف کرتے ہیں اور غم میں بھی اللہ کی تعریف کیا کرتے ہیں۔ بس اسی چیز کو آپ اپنے لیے لائحہ عمل سمجھیں، ضروری عمل سمجھیں جو آپ کو دوران گفتگو کرنا ہے۔ اور 1972 میں میرے پیر سرکار تاج الشریعہ نے جو کلام لکھا تھا، اس کلام کے چند اشعار آپ تک پہنچاؤں گا اس خیال میں کہ چل لکھا لائیں ثنا خانوں میں چہرہ تیرا۔ زندہ ہے نا آپ لوگ، ماشاءاللہ رہیں گے زندہ، اس لیے کہ سنی سے العقیدہ جب پاکیزہ عقیدہ لے کے جاتا ہے اور یہ خیال، یہ عقیدہ، یہ نظریہ کے لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے، تو اعلیٰ حضرت فتاوی کرامات غوثیہ کے اندر بڑی پاکیزہ حدیث تحریر فرماتے ہیں۔ مدینے کے تاجدار نے فرمایا، نسمۃ المؤمنی طائر یعلق فی شجر الجنہ حتی یرجعہ اللہ تبارک و تعالی فی جسدہ یوم یبعثہ۔ فرمایا، جب ایمان والے کا انتقال ہو جاتا ہے، اس کے جسم سے اس کی روح نکل جاتی ہے، تو اللہ تعالی کافر کی روح کو نہیں۔ سنی سے العقیدہ آج کے دور میں جو مسلک اعلیٰ حضرت پہ عمل کرنے والا ہے، اس کی روح پاک کو رب قدیر پرندے کی شکل عطا فرماتا ہے۔ اب آپ جانتے ہیں کہ پرندہ اگر دنیا میں ہو تو اس کے الگ الگ آشیانے ہیں، گھرانے ہیں، الگ الگ اس کا بسیرا ہے۔ کچھ پرندے مسجد کے اندر اپنا گھر بنا لیتے ہیں،
कुछ परिंदे ऐसे हैं जो दरख्त पर अपना घर बनाते हैं, कोई किसी के घर में अपना घोंसला और आशियाना बनाते हैं। मेरे सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नसमतुल मोमिनी ताइरुन, ईमान वाले की रूह जब जिस्म से निकलती है परिंदे की शक्ल इख्तियार करती है। बोलो प्यार से जरा सुभान अल्लाह। मदीने के ताजदार, ये परिंदे की शक्ल में आने वाली रूह का होता क्या है? सरवरे कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यअलकु फी शजरिल जन्ना। अहले इल्म जानते हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, मैंने भी अरबी अदब यहाँ से पढ़ा है, अलीका यालक का माना चिमटना होता है। बड़ी पुरानी ताबीर मौलाना वासिफ साहब, आपके हवाले से बोल रहा हूँ, आपको हवाले नहीं कर रहा हूँ, आपके हवाले से बोल रहा हूँ। हम लोगों ने दौराने दर्स ये ताबीर पढ़ी थी, अलीकत हबालहु बेहबाली, उसकी रस्सियाँ मेरी रस्सियों से चिमट गई, यानी उसके रिश्ते मुझसे कायम हो गए। सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया, यअलक़ु फी शजरिल जन्ना, ईमान वाले की रूह जब जिस्म से निकलती है तो वो जन्नत के दरख्तों में रहा करती है। अहले इल्म की भी तवज्जो चाहूंगा, सुभान अल्लाह बोलने से दो फायदे होंगे, तस्दीक भी हो जाएगी और अपने नामाए आमाल में इजाफा भी होगा। हर आदमी तालिब है कि मुझे नेकियां ज्यादा मिल जाए, किसी के पास अगर ज्यादा हो तो मुझे दे दीजिएगा, मैं तो बहरहाल इसका मोहताज हूं। मोहब्बत से जरा बोल जाए सुभान अल्लाह। सरकार अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, नसमतुल मोमिनी ताइरुन यालको फी शजरिल जन्ना, ईमान वाली की रूह जिस्म से निकलती है परिंदे की शक्ल में होती है, जन्नत के दरख्तों में रहती है। अब हमारे सदरे जामिया सदरे दारुल उलूम कहने लगे, कब तक रहती है? हमारे घर में एक दरख्त था, एक परिंदा उस पर बैठता था, आशियाना घराना बसेरा बना लिया। कुछ दिनों के बाद पेड़ कटा, उसका आशियाना खत्म हो गया, अब वो दूसरी जगह चला गया, कब तक रहेगा? मैंने कहा, मेरे नबी ने इसका भी जवाब दे दिया, हत्ता युर्जिअहुल्लाहु तबारका व तआला फी जसदिही यौम यबअसु। आसान तर्जमा कर रहा हूं, जब तक कयामत आएगी नहीं, ईमान वाले की रूह जन्नत से जाएगी नहीं। आला हजरत ने इसीलिए तो बड़े नाज में कहा था, तुझसे और जन्नत से क्या मतलब। अब पोरबंदर वालों को भी इसकी तकमील कराना पड़ेगी, इसके आगे क्या सब जानते हैं, क्या इसके आगे तुझसे और जन्नत से क्या मतलब, वहां भी आगे बोलो। हाँ, अल्लाह सलामत। 1972 में मेरे पीर ने कलाम लिखा था और ये नूरी किरण एक रिसाला निकलता था बरेली शरीफ से, सूफी इकबाल साहब शमे शबिस्तान रजा के मुरत्तिब, उन्होंने ये अपने रिसाले में ये ताजुशरिया का 1972 का कलाम शाय किया है, वहीं से मुझे दस्तियाब हुआ है। चाहता हूँ कुछ अशार आप तक पहुँचा दूँ, चल लिखा लाएं सना खानों में चेहरा तेरा, ताकि मैं भी कुछ ना कुछ दर्ज करा सकूँ और अपना नाम उसमें शामिल करा सकूँ। क्या ख्याल है? तुमसे जो गुरेज़ा है फरजाना वो दीवाना, तुमसे जो गुरेज़ा है। गुरेज़ा कहते हैं दूर हटने वाला, भागने वाला। फरजाना कहते हैं अकलमंद को, दीवाना सब जानते हैं। ताजुशरिया ने पहले मिसरे में यह बताया, जो सरकार की बारगाह से हटता है, अब यूं समझिए जो तेरे दर से यार फिरते हैं दर बदर, यूं ही खार फिरते हैं। ताजुशरिया फरमा रहे हैं कि वो अकलमंद होके भी पागल है, और जो सरकार पे कुर्बान होता है वो जमाने की नजरों में दीवाना हो लेकिन हकीकत में वही अकलमंद है। ये दूसरे मिसरे का मतलब है। अब जरा मोहब्बत से मेरे साथ शरीक हो जाए। तुमसे जो गुरेज़ा है फरजाना वो दीवाना, तुम पे जो हुआ शैदा, तुम पे जो हुआ शैदा, दीवाना वो फरजाना, तुम पे जो हुआ शैदा। जमीन एक ही है, बेदम वारसी की और ताजुशरिया की। अगर आपको ये सख्त लग रहा है तो यूं पढ़ लीजिए। रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत में डूब कर,
बेखुद किए देते हैं अंदाज़े ही जा बना आदिल आदिल मैं तुझे रख लो ऐ चल वे जाना। जलवाए जाना का इस्तेमाल ताजु शरिया ने कितने अच्छे अंदाज में किया। आ जा दिल वीरा में तेरा हो ये काशाना लिल्लाह करम फरमा ऐ जल वाए जानाना लिल्लाह करम फरमा ए जल वाए जानाना बेखुद। क्या रात के पर्दे से चुपके से सहर निकली। बड़ा पाकीजा तखय्युल है। सरकार ताजु शरिया ने दो ऑप्शन रखे हैं। ये जो रात जाती है दिन आता है, रात के पर्दे से चुपके से सुबह निकल आती है, या फिर सरकार ने अपनी जुल्फों में कंघा कर लिया है जिसकी वजह से अल्लाह ने दिन को नूर अता फरमा दिया। जाने दिलारा एक कलमा आएगा, इससे मुराद है सरकार की जात। और शाने का माना कांधा भी होता है, शोल्डर, और इसका माना कंघा और कंगी भी होता है जो आदमी अपने बालों में करता है। समझ गए, यहाँ कंघा और कंगी के माना में। क्या रात के पर्दे से चुपके से सहर निकली। या जाने दिलारा ने जुल्फों में किया शाना, या जाने दिलारा ने जुल्फों में किया शाना बेखुद किए देते हैं। आला हजरत ने कहा बद हैं तो आपके हैं, भले हैं तो आपके हैं। ताजु शरिया क्या कह रहे, बदकार सही लेके बंदा हूं तेरे दर का। अब हो सकता है कोई बदअकीदा आपको पकड़ के कहने लगे भाई बंदे तो हम खुदा के हैं, या अपने पीर की मोहब्बत में कहीं नहीं कह रहे हो कि हम सरकार के बंदे हैं, तो उससे कहना दलीलें दो दे दे आपको, आमियाना और आलिमाना दोनों। पहली दलील तो ये है, आजकल आपने देखा होगा अगर किसी को कोई अरेस्ट कर ले और वो मोहल्ले का कोई सभासद या नेता है तो फोन करके कहता है पुलिस स्टेशन में मारना मत, अपना ही बंदा है। हमने कहा जब बदकार का बंदा हो सकता है तो मदीने के ताजदार का बंदा क्यों नहीं हो सकता। दूसरी बात यह है कि बंदा खुद अल्लाह कहलवा रहा है। 24वें पारे को आप पढ़ेंगे कुलिया इबादियल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। महबूब आप फरमाइए, अपने उम्मतियों से खिताब कीजिए, निदा कीजिए, अंदाजे तकल्लुम अंदाजे खिताब ये हो, ए मेरे वो बंदो। तो अल्लाह ने अपने महबूब से ये कहा कि तुम अपने उम्मतियों को अपना बंदा कहो। आला हजरत की नजर पड़ गई तो कहने लगे या इबादी कह के हमको शाह ने अपना बंदा कर लिया, फिर तुझको क्या, तेरी दोजख से तो कुछ छीना नहीं, खुल्द में पहुंचा रजा फिर तुझको। समझ में आई बात आपको। अब सरकार ताजु शरिया ने भी उसी की तर्जमानी की है, बदकार सही लेके बंदा हूं तेरे दर का। क्या चाहिए, महरूम न रखे मुझको ऐशान करीमाना बेखुद किए दे।
मक्ते के अंदर बहुत प्यारे अंदाज में आपने कयामत की मंजर कशी की है और सरकार के दामने करम से मचलने का जो अंदाज है और जो आपकी हसरत है और आपकी तमन्ना है उसका तस्करा किया। यो थाम के दामन को मचला है सरे महशर। बेदम वारसी ने तो कहा था, दुनिया में मुझे तुमने जब अपना बनाया है महशर में भी कह देना ये है मेरा दीवाना। और आला हजरत क्या कहते हैं, बद है तो आपके हैं, भले हैं तो आपके, टुकड़ों पे हम यहाँ के पले, रुक के दर करें। और आपने क्या कहा, एक मैं क्या मेरे इस यहाँ की हकीकत कितनी, मुझसे सौ लाख को काफी है इशारा से। वो कह रहे हैं कह देना, हालांकि वो भी उनकी अपनी अकीदत है। और ये आला हजरत रजी अल्लाह ताला अन्हु की अकीदत के साथ हकीकत और इख्तियार मुस्तफ़ा को बताना। ताजुल शरिया क्या कहते हैं, यो थाम के दामन को मचला है सरे महशे, देखे कोई अख्तर का, देखे कोई अख्तर का, देखे कोई अख्तर का, ये नाज़े गुलामाना बेखुद किए दे। आइए जरा जी लगा के मोहब्बत के साथ दुरूद व सलाम पढ़ लें। अल्लाह रब्बो मोहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहनो इबादो मोहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातों व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैका वसल्लम। मैंने आपसे अर्ज किया, आज दो तकरीबें हैं और दो मुनासबतों से इस प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। पहला इनेकाद इसलिए हुआ कि कुछ लोगों की शादी हो रही है। दो चार हजरात मुझे बताया कल इंशाअल्लाह उनका अक़्दे निकाह अक़्दे मसनून होना है और सरकार ताजुल शरिया नव्वरल्लाहु मरकदहू के उर्स की तकरीर। एक मजे की बात यह है कि बुजुर्गों के ईसाले सवाब के दिन को भी उर्स से ताबीर किया जाता है और अरबी में यही लफ्ज शादी के लिए भी इस्तेमाल। क्या ख्याल है शामी साहब? अच्छा शामी साहब तो आप के शाम गए थे ना सीरिया? अच्छा वो दूसरे नहीं, आप भी तो कहीं बाहर गए। अच्छा यमनी साहब, चलिए पास पास में ही है, मुतजानी सैन या मुतकारिबैन जैसा आप चाहें। बहरहाल अल्लाह सलामत रखे। काफ़ी दिनों के बाद मुलाकात हुई है, 2011 में था मैं यहाँ, अब 12-13 साल के बाद आए। हाँ आपसे तो खैर पता नहीं मुलाकात हुई थी कि नहीं हुई थी, लेकिन एक बार मैं और आया था पोरबंदर तो इनसे मुलाकात नहीं हुई थी। खैर अल्लाह का शुक्र है कि आज पुराने अहबाब से मुलाकात भी हो गई। मैं अर्ज यह कर रहा था कि लफ्ज उर्स आप देखिए, तीन लफ्ज होते हैं, एक है अरीस, एक है अरूस, एक है उर्स। अरीस का माना दूल्हा होता है, अरूस का माना दुल्हन होता है, उर्स का माना शादी होता है। अब यहाँ बुजुर्ग के इसाले सवाब की महफिल है, पोस्टर में लिखा है उर्से ताजुश शरिया। हमने कहा अजीब मामला है, यहाँ दूल्हा की शादी हो रही है, दूल्हा भी जिंदा है, दुल्हन भी जिंदा है, और रसूल करीम अलैहिस सलाम फरमाते हैं होना यही चाहिए शादियों में जिक्र मुस्तफ़ा की महफिल हो। चूंकि मेरे नबी की एक हदीस है, कुल्लो खितबतिन लैसफी है तशाहुदुन फहिया कलियदिल जज्मा। मदीने के ताजदार फरमाते हैं हर वो पैगाम निकाह जिसको आप मंगनी भी कहते हैं अगर उसमें अल्लाह का जिक्र ना किया जाए वो कटे हुए हाथ की तरह है। जिन शादियों में बैंड बाजा हो, जिन शादियों में गुनाहों के काम हो, उनमें बरकतें नहीं आती। सरकार की मंशा तो ये है जिस दिन तुम्हारे बेटे या बेटी का रिश्ता पक्का हो उस दिन आकर के तुम जिक्र इलाही करो। अब चाहे कुरान खानी करवा दो या खुद नफिल शुक्राने के अदा कर लो या फिर आलिम
दीन को बुलाकर पाकीज़ा महफिल का इनेकाद कर लो। जिन हजरात ने इसका इनेकाद किया है वो काबिले मुबारकबाद है, और जहां इनेकाद किया वो भी बड़ी पाकीज़ा जमीन है। मेरे नबी अलैहिस्सलाम के सहाबी हजरत अबू हुरैरा कहते हैं, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वमस्तमा कौमुन फी बैतिन मिन बुयूतिल्लाह यतलूना किताब अल्लाही व यतदारसूनहु फीमा बैनहुम इल्ला नज़लत अलैहिमुस सकीना व गश्यतहुमुर रहमा व हफ्फतहुमुल मलाइका व ज़करहुमुल्लाहु फीमन इंदा औ कमा काला अलैहिस सलातु वस्सलाम। सरकार ने इरशाद फरमाया, अगर लोग जमा हो जाएं अल्लाह के मुकद्दस घर में, आप देख रहे हैं हम इस वक्त नगीना मस्जिद के अंदर मौजूद है, यह अल्लाह का मुकद्दस घर है, इसलिए कि मस्जिद बुयूतुल्लाह है। रसूल करीम अलैहिस सलाम ने फरमाया, बैठ जाएं, जमा हो जाएं, कुरान पाक की तिलावत हो। मैंने जैसे ही खुतबे का आगाज किया उसके बाद मैंने कुरान की तिलावत की, यह भी फिट हो गया मसला, पूरी तरीके से मुंतबिक हो गई ये बात कि हम जमा भी हैं, अल्लाह के मुकद्दस कुरान की तिलावत भी हुई है। वयतदारसूनहु फीमा बैनहुम, सरकार ने इरशाद फरमाया, एक दूसरे से बैठ कर सबक ले, एक दूसरे से बैठ कर दीन की बात सीखे। ऐसी महफिल में बैठने वाले जो अभी दाएं बाएं घूम रहे हैं, इस महफिल के वकार को समझें। इंशाअल्लाह रहमान जब ये जुमले उनके कान से टकराएंगे फिर बाहर नहीं जाएंगे, इधर उधर नहीं घूमेंगे, इस पाकीज़ा महफिल में आएंगे। मदीने के ताजदार फरमाते हैं, जो इस महफिल में आकर बैठ जाता है, जो इसमें आके जमा हो जाता है, उसको अल्लाह चार इनाम अता फरमाता है। पहला, इल्ला नज़लत अलैहिमुस सकीना, बैठने वालों के दिल पर चैन और सुकून उतरता रहता है। दूसरा इनाम यह है, वगश्यतहुमुर रहमा, अल्लाह की रहमत बैठने वालों को छुपा लेती है। वहफ्फतहुमुल मलाइका, और जितने बैठे होते हैं अल्लाह के मुकद्दस फरिश्ते, रहमत वाले फरिश्ते, उनको चारों तरफ से आके घेर लिया करते हैं। सबसे बड़े कमाल की बात यह है, तुम नगीना मस्जिद में बैठकर अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र कर रहे हो। सरकार फरमाते हैं, वज़करहुमुल्लाह फीमन इंदा, तुम यहां अल्लाह को याद करते हो, अल्लाह अपने खास फरिश्तों में तुम्हारा तस्किरा किया करता है। समझ गया? तो ये महफिल पाक की बरकत। सरकार ने फरमाया, हर वो पैगामे निका जिसके अंदर अल्लाह का जिक्र ना हो वो कटे हुए हाथ की तरह है। अहले इल्म बैठे हैं तो मफहूमे मुखालिफ के तौर पे मतलब ये होगा, जहां जिक्र इलाही हो वो कटे हुए हाथ की तरह बेसूद नहीं बल्कि वो दोनों हाथों की तरह बाबरकत हो जाया करता है। इसलिए पाकीज़ा महफिलें किया करें। शादियों के मौके पर इस तरह के जलसे और दीनी महफिलों का इनेकाद करना यकीनन हमारे लिए बाइस बरकत है। मैं अर्ज कर रहा था, उधर भी उर्स और इधर भी उर्स, उधर भी शादी इधर भी शादी, मगर बात समझ में नहीं आती। वहाँ इंतकाल के बाद उर्स कहा जा रहा है, यहाँ इंतकाल से पहले उर्स कहा जा रहा है। हमने कहा वजह क्या है, बुजुर्गों की किताबें पढ़ो। सरकार ताजुशरिया का इंतकाल पुरमलाल हुआ, हुजूर ताजुशरिया 2018 के अंदर दुनिया से तशरीफ ले गए। आपके इसाले सवाब की महफिल को हमने उर्स का नाम दिया क्यों है? आओ हदीस से पूछते हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, अल मय्यतु तहज़ुरुहुल मलाइका फ़इज़ा काना अर्रजुलु सालिहन। जरा तवज्जो फरमाइएगा, मेरे नबी इरशाद फरमाते हैं, जब इंसान का इंतकाल होता है उसके इंतकाल के वक्त फरिश्ते आते हैं। अब फरिश्ते दो तरह के हैं, एक रहमत के फरिश्ते और एक अजाब के फरिश्ते। सरकार ने इरशाद फरमाया, फ़इज़ा काना अर्रजुलु सालिहन, अगर इंतकाल करने वाला मुत्तकी है, इंतकाल करने वाला परहेजगार है, इंतकाल करने वाला नेक है, कालू व फरिश्ते कहते हैं, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना उखरुजी हमीदतन व अबशरी बिरौहिन व रैहान व रब्बुन गैरु गज़बान। कहते हैं फरिश्ते, क्या कहते हैं? ए पाकीज़ा जान, तू इस जिस्म से निकल जा, इस हाल में निकल कि तुझसे अल्लाह राजी है, तू अल्लाह की बारगाह में मकबूल है, सराई हुई है, तारीफ की हुई है, और इस हाल में निकल जा कि तुझे तकलीफ नहीं है, तेरे लिए जन्नत की खुशबू है, तेरे लिए जन्नत का ऐशो आराम है, तेरे लिए जन्नत का सुकून है। व रब्बुन गैरु गज़बान, इस हाल में निकल कि तेरा अल्लाह तुझसे राजी हो गया है, नाराज नहीं है। बोलिए जरा बुलंद आवाज से बोले, सरकार ताजुशरिया नेक है, अल्हम्दुलिल्लाह।
ऐसे नेक हैं जो उनकी रविश पर चलेगा वो खुद भी नेक हो जाएगा। इधर इंतकाल हुआ, फरिश्ते आ गए, कहने लगे निकल जा इस हाल में, निकल के तेरे लिए बशारत, जन्नत की बशारत, जन्नत के ऐशो आराम की बशारत, जन्नती खुशबू की बशारत, जन्नती चैनो सुकून राहत की बशारत। तेरा रब तुझसे नाराज नहीं, राजी है। मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, फला तजालो युकालो लहा जालिका। ये जुमला बोला जाता रहता है, यानी फरिश्ते बराबर यही कहते रहते हैं। क्या कहते हैं? उखरुजी हमीदतन वाबशरी बरोहे वरेहान। ये फरिश्ते बोलते रहते हैं, निकल जा इस हाल में कि तू अल्लाह की बारगाह में मकबूल है। ए पाकीजा जान, निकल जा इस हाल में कि तेरे लिए जन्नत की खुशखबरी है। हत्ता तुखरजा, यहां तक कि अब रूह को जिस्म से निकाल लिया जाता है। अब जिस्म से रूह निकल गई, अब रूह कहां जा रही है? मेरे नबी ने फरमाया, आसमान की तरफ उस बंदे की रूह को लेकर के फरिश्ते जाते हैं। जैसे ही आसमान की तरफ पहुंचते हैं, उस आसमान के फरिश्ते कहते हैं, मन हाजा, बताओ तो सही ये कौन आया है? कहा जाता है फलानो, ये फला आ रहा है। जैसे ही फला का नाम सुनते हैं, फरिश्ते भी कहते हैं, मरहबन बिन नफ्सित तय्यबा कानत फिल जसदित तय्यबी। कहते हैं मुबारक हो, खुश आमदीद, तेरे लिए जाफिजा है। ए पाकीजा जान, तू अच्छे जिस्म के अंदर थी। अब वो भी कहते हैं, उदखुली हमीदतन वाबशरी बरोहे वरेहान वरब्बुन गैरु गदबान। वो भी फरिश्ते यही कहते हैं। जमीन पर जो फरिश्ते रहमत के थे, वो भी बशारत दे रहे थे। आसमान के फरिश्ते भी कह रहे हैं, तेरे लिए खुशखबरी है, तू इस हाल में जन्नत के अंदर दाखिल हो कि तेरा रब तुझे पसंद फरमाता है। इस हाल में जन्नत में दाखिल हो कि तेरे लिए जन्नत का ऐशो आराम है, तेरा रब तुझसे नाराज नहीं है। मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फला तसालो युकालो लहा जालिका हत्ता तंतहिया इला समा इल्लती कान अल्लाह फीहा। रसूल करीम अलैहिस्सलाम कहते हैं, ये फरिश्ते कहते रहते हैं, आसमान के फरिश्ते। पहले जमीन पर आए थे जो फरिश्ते, वो कह रहे थे बशारत है। आसमान में पहुंचा, आसमान के फरिश्ते कह रहे हैं, तेरे लिए जन्नत की बशारत है। यहां तक के उस बंदे मोमिन की रूह उस आसमान तक पहुंच जाती है, जिस आसमान से कायनात के निजाम को चलाया जाता है। हमारे सुन्नी उलमा ने कहा, हम बुजुर्ग के इंतकाल के दिन को उर्स और शादी और खुशी का मौका इसलिए कहते हैं कि आज उसको दुनिया से जाने के बाद गम का सामना नहीं, जन्नत की बशारत मिल रही है, मदीने वाले का फजल हो रहा है। यहां शादियां होती है तो बीवी की सौगात मिलती है, और उधर वली के इंतकाल पर उसकी कब्र पर रहमत और नूर की बारिशें हो जाया कर। समझ गया? कौन कहता है कि मोमिन मर गया? और प्यार से बोलें, एक बार और बोलिए सुभान अल्लाह। आप कहेंगे मौलाना तीन तीन बार क्यों? मैंने कहा 100 बार भी करवाऊं तो जुर्म थोड़ी कर रहा हूं, अच्छा ही काम कर रहा हूं। आप कहेंगे 3 बार क्यों? मैंने कहा न जाने कौन सी बार कबूल हो जाए, अल्लाह ताला कबूल फरमा ले, वही सबसे बेहतर अमल है। आगे बढ़े, इजाजत है? आगे बढ़ा जाए। अच्छा, एक ही आदमी सबकी तर्जमानी कर रहा है। क़िरातुल इमामी क़िरातुल लहू की कोई ज़ाब्ता थोड़ी है, यहाँ सब बोल सकते हैं, नमाज का मसला नहीं है, खारिज नमाज का मसला है, बोल सकते हैं। शुरू, आगे बढ़ूँ? अल्लाह सलामत रखे आपको। हुजूर ताजुश शरिया के उर्स पाक की तकरीब का मौका है, लोग आ रहे हैं, कशा कशा खिंचते चले आ रहे हैं और आएंगे, कुछ पहले आ गए, कुछ अभी आए हैं, कुछ बाद में आएंगे। अहले इल्म भी आए हैं, अवाम भी आई है। आप कहेंगे मौलाना वजह क्या है? मैंने कहा आप आए नहीं हैं, मोहब्बत वली आपको खींच लाई है। आखिर वजह क्या है? सुन्नियों के यहाँ पर कभी 11वीं है कभी 12वीं है। सुन्नियों का मिजाज ये है, कभी अजमेर गए तो ख्वाजा पाक का फैज लिया, 11वीं का महीना आया तो सरकार सैयदना ख्वाजा सरकार सैयदना अब्दुल कादिर जीलानी का फैज ले लिया, 25 सफर आया तो बरेली शरीफ चले गए, 7 तारीख आई उर्से ताजुशरिया में शिरकत कर ली, अपने आप बुजुर्गों के यहाँ पर हाजिरी दे ली। मैंने कहा असल में यह जाब्ता पहले से बन चुका है, यह मुकद्दर हो चुका है,
कि तुम ऐसा करोगे, और बदअकीदा जाता नहीं इसलिए कि उसकी तकदीर में ना जाना है और हमारी तकदीर में जाना है। आइए जरा पीछे पलटते हैं, ये मोहब्बत आई कहां से है और कब पैदा की गई है। मिश्कात शरीफ की हदीस पाक को सुने, मदीने के ताजदार सरकार दो आलम इरशाद फरमाते हैं, और हदीस की राविया कौन है, हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला अन्हा, जिनका आलम यह है कि आला हजरत ने मतलऊल कमरैन में इनके मुतालिकत एक हदीस जिक्र फरमाई कि एक दिन हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा इनकी बारगाह में हाजिरी देने के लिए आए। आपने खादिम से कहा, जाओ जाकर के कहना इन्नी अजिदु गम्मन व करबन व इन्नी मुशफिकतुन मिम्मा अखाफु अलैहि, आज मैं मुलाकात नहीं करूंगी इसलिए कि आज मैं गम में हूं, आज मुझे जहन्नम की याद आ गई है इसलिए मैं गमजदा हूं। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने कहा, मैं लौट कर जाने वाला नहीं, मैं तो हाजिरी देकर के जाऊंगा। आपने जब इसरारे पहम देखा, बार बार आपने उनका मुतालबा देखा, गुजारिश देखी, इजाजत दे दी, हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका की बारगाह में आए। आने के बाद कहा, उम्मुल मोमिनीन क्या वजह है? कहती है, इन्नी अजिदु गम्मन व करबा व इन्नी मुशफिकतुन मिम्मा अखाफु अलैहि, कहा आज मैं गम में हूं, मुझे कयामत की याद आ गई है, मुझे जहन्नम की आग याद आ गई है, इसलिए मैं दिल मेरा दिल मिलने को नहीं कर रहा था। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने कहा, आप गमजदा क्यों होती हैं? इन्नी समय तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, कहा मैंने अपने कानों से सुना है कि मदीने के ताजदार ने इरशाद फरमाया, आयशा तो ज़ौजी फिल जन्ना, फरमाया आयशा जन्नत के अंदर भी मेरी बीवी रहेगी। आप गमजदा हैं? आपको जन्नत के जहन्नम की फिक्र सता रही है? ना ना ना, वकाना रसूलुल्लाह अकरमा अलल्लाह मिन अन युज़व्विजहु जमरतम मिन जमरी जहन्नम, फरमाया अल्लाह ताला इससे कहीं बुलंदो बाला है कि अपने नबी के निकाह में किसी जहन्नमी औरत को दे। यानी अल्लाह ताला कभी किसी जहन्नमी औरत को अपने नबी के निकाह में नहीं देगा, ऊंचा बोले नहीं देगा। यही उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा हदीसे पाक की राविया है, फरमाती है मदीने के ताजदार ने इरशाद फरमाया, अल अरवाहु जुनूदुम मुजल्लदा फमा तारफ मिनहा इतलफा वमा तनाकर मिनहा इख्तलफा। अहले सुन्नत वल जमात, और मेरी आवाज इसके माइक के तवस्सुत से जहां जहां जा रही है, जरा बात को गौर से सुनिएगा, जहनो दिमाग के दरीचे दिल की खिड़कियां खोलकर इस हदीस को दिल में बसा के और मरते दम तक इसको जहनो दिमाग में बिठा के रखिएगा। रसूल करीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अल अरवाहु जुनूदुम मुजल्लदा, फरमाया ये रूहें आलम अरवा में, रूहों की दुनिया में। और आसान करता हूं, जब हजरत आदम भी नहीं आए थे, हजरत शीस भी नहीं आए थे, न नबियों की जमात थी, न रसूलों की, न इंसानों की जमात थी, न वलियों की, न अख्ताब थे, न अबदाल, न अगवास थे, न उताल, न अफराद थे, न नुजबा, न अतकिया थे, न सुलहा, न मुत्तकीन थे, न सालेहीन, कोई नहीं था। अल्लाह ने सिर्फ रूहों को पैदा फरमाया था। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, जब अल्लाह ने रूहों को पैदा फरमाया तो ये सारी रूहें रूहों की दुनिया में जमा कर दी गई थी, और सबकी रूहें मौजूद थी। अब्दुल कादिर जिलानी की रूह मौजूद थी, हम जैसे दीवानों की रूह मौजूद थी, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की रूह मौजूद थी, हम जैसे गुलामों की रूह मौजूद थी। सरकार फरमाते अल अरवाह जुनूदुम मुजल्लदा, सारी रूहों को ऐसे जमा कर दिया गया था जैसे छावनी के अंदर फौजियों को जमा किया जाता है, एक का क्वार्टर इधर है, एक का क्वार्टर इधर है, इसी तरीके से रूहें जमा थी। अब अगले जुमले पे तवज्जो चाहूंगा, हमारे हमारे सदर साहब बैठे हैं, मौलाना वासिफ साहब बैठे हैं, अचानक मेरी मुलाकात मान लीजिए राजकोट में हुई, जैसे ही चेहरे पे नजर पड़ी फौरन मुस्कुराने लगे, मैंने इनको देखा, इन्होंने मुझे देखा, तीसरा बंदा कहने लगा मुस्कुरा क्यों रहे हैं, तो कहने लगे, एक दूसरे ने जवाब दिया, मुस्कुरा इसलिए रहे हैं कि ये मुझे पहचानते हैं, मैं इन्हें पहचानता हूं। पहचान की वजह, रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया फमा तारफ मिनहा इतलफा, ये जितनी रूहें जमा थी इन रूहों का आपस में एक दूसरे के साथ तारुफ इंट्रोडक्शन परिचय जान पहचान हो गई। इतलफा
जब ये रूहें दुनिया में आई और इंसानी कालब इंसानी ढांचे इंसानी जिस्म में आई, अल्लाह ने इनके दरमियान इख्तलाफ नहीं मोहब्बत पैदा फरमा दी है। ऐसे नहीं यार, दमदार आवाज में होना चाहिए। हम कादरी हैं, हमारे यहाँ जिक्र बिल जहर की बड़ी कदर, तो कम से कम जिक्र बिल जहर का पूरी तरीके से ख्याल रखिए। जरा मोहब्बत से बोलिए, जब अकीदे की बात कही जाए तो इजहार अकीदत लाजिब है। सरकार अलैहिस्सलाम फरमाते फमा तारफ मिनहा इतलफा, जिन रूहों ने एक दूसरे को पहचान लिया था जब वो दुनिया में आई जिस्मानी शक्ल व सूरत में, तो अल्लाह ताला ने उनमें इख्तलाफ नहीं मोहब्बत को पैदा फरमा दिया। अब बदअकीदा कहे कि हम तो नहीं जाते मजारात औलिया पे, कहना तू जाएगा कैसे, तूने कल पहचाना था ना आज पहचाना है ना कभी के पहचान पाए, तुम क्यों जाते हो। फमा तारफ मिना इतलफा, हमारी जान पहचान है ना, इसलिए इत्तिफाक और इत्तिहाद है। और अगला जुमला भी मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, गमा तना करा मिनहा इख्तलफा, और जिन रूहों ने एक दूसरे को नहीं पहचाना, नकारत का माना अजनबीयत होती है, एक का दूसरे को ना पहचानना होता है। अब वहाबी कौम है, गैर मुकल्लिद दया बना वहाबिया, ये मजारात औलिया से चिड़ते इसलिए है। एक मजे वाला जुमला आपको दे दूं, दौरे तालिबे-ए-इल्मी में मैं ट्रेन का सफर कर रहा था, हमारे एक अजीज साथ में थे, कहने लगे एक बात बताइए, ये जितने दयाबना वहाबिया है ये वलियों से चिढ़ते क्यों है। मैंने कहा आपने देखा होगा स्कूल के अंदर कोई उस्ताद और टीचर ऐसा हो जिसकी कोई औलाद ना हो, जिसका कोई बच्चा ना हो, अगर दूसरे के बच्चे पढ़ने आते हैं तो बड़े बेरहम अंदाज में बच्चों को मार देता है। यह जुमला मशहूर है, इसकी औलाद होती तो इसको दर्द महसूस होता, इसलिए इसको पता नहीं चलता। मैंने कहा बिला तशबीह मामला यह है कि आज तक वहाबियों में कोई वली पैदा ही नहीं हुआ है, इसलिए वलियों से चढ़ रहे हैं, क्योंकि अब्दुल कादिर सुन्नियों का मुकद्दर है, गौसे पाक सुन्नियों के मुकद्दर है, ख्वाजा पाक सुन्नियों का मुकद्दर है, यानी उनकी तकदीर में आए हैं। और ये सारे वली हमें मिले तभी तो आला हजरत ने हमें पैगाम दिया और इनकी निस्बतों पर नाज और फख्र करते हुए कहा कैसे आकाओं का बंदा हूं रजा, बोल पाले मेरी सरकारों के। तवज्जो है, इसलिए बदअकीदा जाता नहीं और सुन्नी रुकता नहीं, क्योंकि जान पहचान पुरानी है। तवज्जो है, एक वली का मकाम क्या होता है। हुजूर ताजुश्शरिया अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वली कामिल, किसी को डाउट हो लेकिन मुझे तो अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह यकीन है जितना मुझे अपने वजूद के बारे में। बेफजल ही ताला बहुत करीब से हजरत को देखा है। विलायत की सबसे पहली मंजिल ये होती है, सबसे पहली चीज ये होती है कि उसका कदम शरीयत के खिलाफ। छह साल तक तकरीबन हुजूर ताजुश्शरिया को करीब से देखा, लेकिन मजाल है कभी आपका कदम सुन्नत के खिलाफ देखा। और सबसे बड़ी बात यह थी कि हमारा मिजाज क्या है। अगर मौलाना वासिफ साहब ने मेरे ताल्लुक से एक जुमला बोल दिया तो मैंने इनके ताल्लुक से पांच जुमले बोले। लेकिन ताजुश्शरिया को मैंने देखा कि बहुत सारे लोग कहते थे हजरत फला ये कह रहा है फला ये कह रहा है, हुजूर ताजुश्शरिया कोई जवाब ही नहीं देते थे, लेकिन जब शरीयत की बात आती थी तो जबान खामोश नहीं चलने लगती। यही सबसे बड़ा कमाल होता है, हुब फिल्ला वल बुग़्ज़ फिल्ला। आगे बढ़ते हैं, एक वली की शान क्या होती है इसको समझना है तो फतावे रजविया को उठाइए और ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा। एक बुजुर्ग हैं जिनका नाम है अल्लामा हसन इब्ने कुदवा, दूसरे बुजुर्ग हैं अल्लामा शाह जमान इलाहाबादी। इन दोनों बुजुर्गों ने मिलकर एक किताब लिखी है, जैसे मौलाना जलालुद्दीन रूमी की मसनवी शरीफ का नाम तो आपने सुना होगा, इसी तरह इन्होंने भी फारसी अशआर में मसनवी शरीफ लिखी है। उस मसनवी शरीफ का नाम है मसनवी मादने फैद। दोनों बुजुर्गों ने एक वाकया बड़े प्यारे अंदाज में लिखा है, फरमाते हैं राबिया बसरिया रदी अल्लाह ताला अन्हा मुल्क बसरा से शहर बसरा से निकलती है और अल्लाह के मुकद्दस घर का तवाफ करने के लिए निकलती है। एक वली का मकाम समझिएगा, राबिया बसरिया अपने घर से पैदल पैदल सफर कर रही है, रातों में इबादत भी करती जा रही है, रास्ते में नवाफिल की कसरत भी है, इबादत भी है, जिक्र खैर भी है, लंबा सफर किया था, हमारी तरह प्लेन का सफर नहीं था,
कि 4 घंटे में यहां से उड़े और जद्दा पहुंच गए, बल्कि अरसे दराज लगा आपको। लेकिन जैसे ही हुदूद हरम में आपका दाखिला होने वाला था, इंतरी होने वाली थी, आपके अय्याम हैज नापाकी के दिन शुरू हो जाते हैं। हजरत राबिया बसरिया ने कदम को पीछे खींच लिया, इसलिए कि खाना काबा मस्जिद में है और मस्जिद में ना कोई नापाक मर्द आ सकता है, ना कोई नापाक औरत आ सकती है, और औरतों का दाखिला तो इसलिए मना है ताकि फितने से बचा जाए, उनका तो वैसे भी ममानात और उनके दाखिले पर पाबंदी है। बहरहाल मसला यह है कि कोई नापाक मस्जिद में नहीं आ सकता। हजरत राबिया बसरिया के दिल में ख्याल आया, अब अल्लाह के मुकद्दस घर में तो जा नहीं सकती, अब क्या करूं। राबिया बसरिया दुखूले हुदूद हरम से पहले ही रुक जाती है और आंखों में आंसू आ जाते हैं। हजरत राबिया बसरिया रोने लगती है, ए मौला, इतना लंबा सफर तेरे मुकद्दस घर के दीदार के लिए किया था, लेकिन अब मेरे नापाकी के दिन शुरू हो गए, अब क्या करूं। राबिया बसरिया की आंखों में आंसू आए, रोते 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 आप सो जाती है। जुमले को जाय मत करना, आपकी आंख सो जाती है लेकिन उधर किस्मत जाग जाती है। राबिया बसरिया लेटी है, अल्लाह ने खाना ए काबा से कहा, ए काबा अपने दरो दीवार के साथ जा जहां राबिया लेटी है। राबिया तो मेरे कानून इस्लाम की बुनियाद पर नहीं आएगी, लेकिन तू खुद जा और जाकर राबिया का तवाफ कर ले, राबिया का तवाफ कर। अब खाने काबा ने रब की बारगाह में अर्ज की, मौला एक बंदी, इतने बंदे सब मेरा तवाफ करने आए और मैं इसके तवाफ के लिए चला गया दरो दीवार उधर, तो फिर जो आए हैं अहले नजर अस्हाबे कशफो करामत वो मुझे नहीं पाएंगे, तो उनको फैज कैसे मिलेगा। रब की बारगाह से जवाब मिला कि जो रा तेरा तवाफ करेगा उसको 1 हज का सवाब दूंगा और जो जमीन राबिया का तवाफ कर लेगा उसको 70 हजों का सवाब अता फरमाओ। अब अहले इल्म बैठे कहेंगे, मौलाना ये तरीकत की बात सुना करके आप जा रहे हैं, तो मैंने कहा शरीयत भी सुन लीजिए। साहिब बहरुल राइक का नाम तो सुना ही होगा, बड़े प्यारे अंदाज में आपने एक मसला बयान किया, अल काबतु इजा रुफियात अन मकानिहा ले जियारती असहाबिल करामा फतजूजो सलातुल मुतवज्जिहीन इला अर्दिहा। मिसाल के तौर पर कोई वली गया खाने काबा का तवाफ करने के लिए, और जैसे ही खाने काबा की तरफ बढ़ा तो देखा ना रुकने शामी है, ना रुकने इराकी है, ना रुकने शामी ना इराकी, और ना ही खाने काबा का दरवाजा है, ना उसकी जिदारे कबूलियत है, उसकी कोई दीवार वहां है ही नहीं, सारी इमारत तो कहीं चली गई है। हमने कहा यही तो साहिब बहरुल राइक है, जो मसले की किताब है, जो फतवे की किताब है, जिसको देख कर मुफ्तियान इकराम फतवा लिखते हैं। वो कहते अगर काबा अपने दरो दीवार के साथ उठा लिया जाए और कहां भेज दिया जाए, फरमाया ले सियारते असहाबिल करामा अल्लाह के वलियों के दीदार के लिए चला जाए, तो अगर कोई आदमी वहां पहुंचता है और वहां दीवार है ही नहीं, वहां काबी की इमारत नहीं, अब नमाज पढ़े तो कैसे पढ़े। इसलिए कि मसला है, आप नगीना मस्जिद में नमाज पढ़ेंगे तो कहेंगे मुंह मेरा तरफ काबे शरीफ को, लेकिन जब आप खाने काबा ही में पहुंच गए तो आयने काबा, असले काबा, इमारते काबा, उसकी नियत करना जरूरी है। इसलिए कि अब जिहद से काम नहीं चलेगा, अब तो असले काबा सामने आ गया है और काबे की दीवार तो है ही नहीं, काबे की इमारत तो है ही नहीं, तो अब कैसे नमाज पढ़े। साहिब बहरुल राइक ने कहा फतजूजो सलातुल मुतवज्जिहीना इला अर्दिहा, उसकी जमीन की तरफ चेहरा करके नमाज पढ़ लो, नमाज हो जाएगी। साहिब बहरुल राइक को यह मसला लिखने की जरूरत इसीलिए आई, चूंकि वो भी जानते थे काबा कभी कभी वलियों के दीदार के लिए चला जाता। समझ में आई बात। और राबिया बसरिया का कमाल बहुत बड़ा कमाल, लेकिन ये कमाल कब हासिल हुआ, काबा कब तवाफ करने आया, जब वो शहरे बसरा को छोड़ के मक्का शरीफ आ गया। मगर क्या शान है वलियों के सरदार अब्दुल कादिर जीलानी, सारे अख्ताबे जहां करते हैं काबे का तवाफ, काबा करता है तवाफे दरेबा। आगे बढ़ते, किताब का नाम है इब्ने माजा। कुरान के बाद जो हदीस की 6 किताबें उनमें से एक किताब है इब्ने माजा, बड़ी प्यारी हदीस। हदीस के रावी है हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर, जो मुत्तबे सुन्नत के लकब से मशहूर थे, हजरत उमर फारूक आजम की खास तरबियत जिनको हासिल थी।
वो फरमाते हैं रही तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यतूफ बिल काबा। हदीस को सुनाने से पहले एक मसला आपसे मालूम कर लेता हूँ, अगर आपसे कोई ये सवाल करे वली का मकाम बड़ा है कि काबे का, नगीना मस्जिद में बैठे हुए अवामे अहले सुन्नत आप बताइए, आपसे अगर सवाल किया जाए काबा अफजल है या वली अफजल है, तो आप क्या जवाब देंगे? कोई कहेगा काबा अफजल है, कोई कहेगा वली अफजल है। मगर आला हजरत से पूछते हैं इमाम अहले सुन्नत आप बताइए, मेरे इमाम ने जवाब में कहा हर वली काबे मुअज्जमा से अफजल है, वली का मकाम काबे से अफजल। अब आला हजरत जैसी जात अगर कोई मसला बयान करे तो बगैर दलील के नहीं चलता। हमारे यहाँ तो आज के मुफ्तियान इकराम फतवा इतना शॉर्ट कर देते हैं, मुख्तसर, बोले जायज है बोले नाजायज है, बस इतना कह दिया। अब अगला वाला सामने वाला कंफ्यूज है, हमने कहा भाई दलील भी दे दी दिए, इसलिए कि इमाम आजम तो हो नहीं, जायज नाजायज कह के आपकी बात को हर्फ अखीर समझ के लोग मान ले। उसूल यही है कि दलील देना चाहिए ताकि दलील से बात पूरी तरह इंसान को मुतमईन कर दे। रसूल करीम अलैहिस्सलाम के दीवानों, आला हजरत जैसी जात इतना जुमला लिख के बस नहीं करते, बल्कि इमाम अहले सुन्नत तो वह है अगर किस्में निकालने पर आते हैं पानी की तो इतनी किस्में निकाल देते हैं कि पानी भी खुद पानी पानी हो जाता है। ये आला हजरत है, अगर बयान करते हैं किसी बंदर का वाकिया आए तो गौर फरमाइएगा, उस पर भी आला हजरत दलील देते हैं। मलफूज शरीफ को पढ़े, आला हजरत फरमाते हैं मैं अपने घर के अंदर सरकार का मिलाद पढ़ रहा था, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हम भी सरकार का मिलाद पढ़ते हैं, आला हजरत भी मिलाद पढ़ रहे हैं। कहते मिलाद पढ़ते पढ़ते मैंने देखा मेरे घर की दीवार पर एक बंदर आकर के बैठ गया। पोर बंदर के सुन्नी मुसलमानों जरा गौर करना इस जुमले पर, एक बंदर आया और आने के बाद बैठ जाता है। आला हजरत कहते मैं मिलाद मुस्तफा पढ़ता रहा, सामईन सुनते रहे, बंदर भी सुनता रहा। हैरत की बात यह है कि जब कयाम ताजीमी यानी सलाम के लिए हम खड़े हुए तो बंदर भी अपने मखसूस अंदाज में खड़ा हो जाता है। आला हजरत कहते हैं जब तक सलाम होता रहा बंदर मखसूस अंदाज में खड़ा रहा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये आला हजरत इमाम अहले सुन्नत अपनी बात अपने अपना वाकिया जिक्र करते हैं। इस वाकिया को मुकम्मल करने के बाद आला हजरत ने दलील भी दे दी। आपके जहन में सवाल आता होगा इस बंदर को किसने बताया कि ये मदीने के ताजदार की महफिल है, इस बंदर को किसने बताया कि ये मुस्तफा की पाकीजा महफिल सरी हुई है। तब आला हजरत ने हदीस जिक्र की, सरकार इरशाद फरमाते हैं मा मिन शयइन इल्ला व यालमु अन्नी रसूलुल्लाहि इल्ला मरदतल जिन्नी वल इंसी। फरमाया वजह यह है कि सरकश जिन और सरकश इंसानों के अलावा कायनात की हर चीज यकीन रखती है कि अल्लाह ने मुस्तफा को रसूल बना करके भेजा है। अच्छा एक हदीस और याद आ रही है, अगर कहो तो सुना दो, लेकिन अहले इल्म की खामोशी जरा थोड़ा सा मुझे मेरे हौसले को पस्त कर रही है। आप कुछ बोलिए इसलिए कि मुक्तदा को देख के मुक्तदी भी बोले। मुक्तदा जब बोलता है इमाम साहब आप बोलिए ताकि मुक्तदी सब बोल जाइए। सब आपके मुक्तदी होंगे तकरीबन, है कंटिन्यू सही लेकिन कभी कभी आ जाते हैं। मोहब्बत से बोलिए सुभान अल्लाह। अब इमाम साहब ने बोल दिया तो अब यहाँ थोड़ी है तस्बीहुल इमामी तस्बीहुल लकुम, यहाँ थोड़ी चलेगा, बोलिए जरा आप भी सुभान अल्लाह। ये सोच रहा है कि जैसे इमाम साहब किरात करते हैं हम खामोश खड़े रहते हैं, अब इन्होंने बोल तो दिया सबके तरफ से हो गया। हालांकि आप सवाब पहुंचा दीजिएगा, इसाले सवाब इंतकाल के बाद ही थोड़ी कबले इंतकाल भी हो सकता है, क्या ख्याल है? हो सकता है कि नहीं हो सकता है? अभी अल्लाह ताला सवाब का मालिक बना देता आपके, अल्लाह इसका सवाब इनको दे दे। लोग तो यही समझते हैं इंतकाल के बाद ही इसाले सवाब होगा, अगर कर दो तो फिर बड़े परेशान हो जाते हैं कि देखो हमें क्या क्या तसव्वुर कर लिया। खैर कोई बात नहीं, सबसे सच्चा इंसान तो वो है जो जिंदा रहते हुए भी मर जाए, और जिंदा रहकर मरने वाला वो शख्स होता है कि जो अपने नफ्स के साथ जिहाद करता है, रहता दुनिया में है लेकिन दुनिया की लज्जतों से खुद को महरूम कर लिया करता है। गौर फरमा रहे हैं आप। एक हदीस मुझे याद आ गई, बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, कबीला बनी सुलैम, चूंकि मैंने अभी एक वाकया सुनाया आला हजरत का, और ये आला हजरत ने यह हदीस भी अपनी किताब जज़ाउल्लाह अदुव्वा बे इबाई खत्म नबुव्वा के अंदर तहरीर फरमाई। हजरत उमर फारूक आजम रदी अल्लाह ताला अनु हदीस के रावी है, रसूल करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में कबीला बनी सुलैम का एक देहाती आया, थैला पकड़े हुआ था और थैले के अंदर कोई चीज मौजूद थी। हुजूर की बारगाह में आकर के कहने लगा
अगर ये आपको रसूल मान ले तो मैं भी रसूल मान ली। किया नबी करीब अलैहिस्सलाम को, हुजूर पाक ने इरशाद फरमाया ठीक है। अब मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने उस जानवर की तरफ, जिसको उर्दू ज़बान में गोह कहा जाता है, गोह एक जानवर होता है न्यूले और बिछखपड़ी की तरह, उसको गोह बोला जाता है, अरबी में उसको दब बोला जाता है। बात यह चल रही है कायनात की हर चीज जानती है कि आप अल्लाह के रसूल हैं, इसी पर दूसरी दलील दे रहा हूं। नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में वो आया, थैला खोला, जानवर छोड़ दिया, जानवर था, गोह को जंगल से शिकार करके लाया था, थैला उसका, गोह उसकी, शिकार उसका, नबी की बारगाह में लेकर के आ गया। कहने लगा अगर ये रसूल मान ले तो मैं भी रसूल मान लूंगा। आका करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया ठीक है। अब जरा इस हदीस को सुनने से पहले उस बदअकीदा कौम के उस नजरिए को लाओ। हो सकता है कभी हजरत अल्लामा अब्दुस सत्तार हमदानी साहब किबला ने इस बात को बताया हो कि वहाबियों ने लिखा है माज अल्लाह कि नबी को उर्दू उस वक्त आई जब दारुल उलूम देवबंद से ताल्लुक हो गया। हमने कहा ये मुंह और मसूर की दाल, ये बदअकीदा कहेंगे और ये नबी को सिखाएंगे उर्दू ज़बान। हमारा अकीदा तो ये है सरकार के वसीले से अल्लाह ने आदम को सारी ज़बानों का इल्म दिया है, तो मेरा नबी किसी ज़बान से कभी महरूम रह ही नहीं सकता। सरकार के पास तो सारे उलूम है, सरकार तो सारी ज़बानें जानते हैं। यही वजह है अगर अंग्रेज जाता है नबी की बारगाह में, मुसलमान अंग्रेज, वो अंग्रेज में दुआ कर रहा है, सरकार उसकी भी दुआ को सुन रहे हैं और समझ रहे हैं। अगर आप गुजराती में जाके दुआ करें तब भी मदीने वाला समझता है, फारसी में जाके मुल्ला जामी कहे अकलू मीर अफम या रसूल अल्लाह, हुजूर अब मैं जाता हूं तो कब्रे अनवर से आवाज आए, बिरूफ आवाज आई, अब्दुल रहमान जाते रहे हो लेकिन दोबारा फिर चले आना, और जब आखिरी साल हो तो कहे बिरूफ अब सलामत मान, जा और सलामती के साथ रहना। सबसे ज्यादा हार्ड जबान अगर दुनिया में कोई है तो उसको अरबी जबान कहा जाता है, सबसे पसंदीदा जबान भी यही है। और नबी अलैहिस्सलाम की निगाह नबुव्वत का कमाल देखो, अबे तू कहता उर्दू नहीं आती माज़ अल्लाह, हमारे नबी का कमाल तो यह है नबी एक जानवर पर नजर डाल देते हैं तो दुनिया की सबसे डिफिकल्ट लैंग्वेज, सबसे सख्त जबान भी उसको आ जाती है। सरकार ने फरमाया यादब, यादब अरबी में कहा, अब इधर से अरबी में कहा यादब, उधर से उसने कहा लब्बैक व सादैक या रसूल अल्लाह। एक में लब्बैक व सादैक या ज़ैनमन वाफा यौमल क़ियामा, कहने लगी कयामत के दूल्हा बताए तो सही मैं आपकी बारगाह में हाजिर हूं। मेरे नबी ने फरमाया मन ताबुत, गौर करना ये अरबी में चल रही है बात, सरकार अलैहिस्सलाम फरमाते मन ताबुत, ये बता तू किसकी इबादत करती है, तेरा माबूद कौन है, सुभान अल्लाह। तो कहने लगी अल्लज़ी फिस्समाई अरशो वफिल अर्दि सुल्तानो वफिल बहरी सबीलो वफिल जन्नति सवाबो वफिल नार अकाबो। अहले इल्म जानते हैं कितनी अच्छी इबारत है, मुसज्जा मुकफ्फा इबारत। एक जानवर मेरे नबी की निगाह नबुव्वत पढ़ने की बुनियाद पर बोल रहा है, कहने लगी मेरा माबूद कौन है मेरे आका बता दू, मेरा माबूद वो है आसमान में जिसका अर्श है, जमीन में जिसकी हुकूमत है, समंदर में जिसका रास्ता है, जन्नत में जिसका सवाब है, जहन्नम में जिसका आजाब है। सुभान अल्लाह बोलिए भाई कम से कम, ये तो एक एक जुमला सुभान अल्लाह के लायक भी है, काबिल भी है और इसमें बरकतें भी हासिल हो। तवज्जो है, हुजूर ने पहला सवाल किया किसकी इबादत करती है, कहने लगी अल्लज़ी फिस्समाई अर्शो उस रब की, आसमान में जिसका अर्श है, जमीन में जिसकी हुकूमत है, समंदर में जिसका रास्ता है, जन्नत में जिसका सवाब है, जहन्नम में जिसका अजाब है। अब चैलेंज इस बात पर था कि ये आपको रसूल मानती है कि नहीं। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दीवानों, सरकार ने पूछा मन आना, अब ये भी बता दे मैं कौन हूं, मेरे बारे में भी तो बता, अगर नहीं मानती तो कैसे बताती, अगर नहीं जानती तो कैसे बताती। वो जानवर वो गोह बता रही है, क्या कहती है, कहती है अंता रसूल रब्बिल आलमीन व खातमुन नबियीन कद अफलह मन सद्दकक व कद खाब मन कज़्ज़बक। कहती है मेरे आका आप तो अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह के रसूल हैं और आप आखिरी नबी बनकर के आए हैं, उसने आपका मनसब भी बता दिया, आपके आखिरी नबी होने का तस्किरा भी कर दिया, और इतना ही नहीं बैठने वालों को बता दिया कद अफलह मन सद्दकक, कामयाब वही होगा जो दामन मुस्तफा से जुड़ गया है। बरेली का इमाम
कहता है उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द मैं दुनिया से मुसलमान गया। और आगे कहा वक़द खाब मन कज़्ज़बल, ए मेरे आका वो नाकाम है जिसने आपके दामन करम को छोड़ दिया है। तो आला हजरत कहने लगे वो जहन्नम में गया जो उनसे मुस्तगनी हुआ है खलीलुल्लाह को हाजत रसूलुल्लाह। बोलना तो बहुत कुछ था और बोलना भी है किसी और मौके पे सही, लेकिन वक्त भी चूंकि बहुत ज्यादा हो रहा है, 12 बज गए, वक्त के 12 हैं, चेहरे के 12 नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुन्नियों का चेहरा बड़ा चमकीला है, रंग सावला है, लेकिन नूरानियत बड़ी कामयाब होती है। सरकार अलैहिस्सलाम का दिया हुआ नाम है अब्दुल करीम शहरस्तानी, अपनी किताब अल मिलल व निहल में तहरीर फरमाते हैं, अखबरन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सतफ्तरी को उम्मती अला सलातिन व सबईन फिरकतन अन्नाजियत वाहिदा वल बाकून हलका, क़ील या रसूल अल्लाह मन अन्नाजिया, क़ाला अहलुस सुन्नति वल जमा। हुजूर ने फरमाया 73 फिरके होंगे मगर कामयाब एक ही है, बाकी सब बर्बाद हैं। पूछा गया हुजूर कौन है, फरमाया अहले सुन्नत वल जमात। हमने कहा अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास आप बताइए अहले सुन्नत तो बन गए, हमें मिलेगा क्या? आपने फरमाया कुरान की आयत है यौमा तबयद्दु वुजूहुन व तस्वद्दु वुजूह, कयाद रखो याद करो उस दिन को जिस दिन कुछ चेहरे चमकते होंगे कुछ चेहरे काले होंगे। अब आप तफसीरें उठाइए, तफसीरें कबीर उठाइए, दुर्रे मसूर उठाइए, दुर्रे मसून उठाइए, दुर्रे मंसूर उठाइए, इसी तरीके से और भी तफसीर की किताबें उठाते चले जाएँ, तफसीर खाजिन वगैरह सब में लिखेगा तब सब में लिखा मिलेगा तबयद्दु वुजूह अहले सुन्नति वल जमा व तस्वद्दु वुजूह अहले बिदाई व दलाला। फरमाया कयामत के दिन जिस जमात का चेहरा चमकता होगा वह सुन्नियों की जमात है और जिसका चेहरा काला होगा वह बिदातियों की जमात है। मैं पोरबंदर के सुन्नी मुसलमानों से पूछता हूं आखिर वहाबी का चेहरा क्यों नहीं चमक रहा है, उसका चेहरा काला क्यों है? आए दुनिया के अंदर ना सही लेकिन आखिरत में काला है, उसका चेहरा काला होगा, सुन्नियों के चेहरे चमकते होंगे। नमाजी जो ईमान वाले हैं हालत ईमान में नमाज पढ़ते हैं और जिनका कहना यह है कि सरकार अपनी कब्र में जिंदा है इस हालत इस अकीदे के साथ पढ़ते हैं तो सरकार फरमाते हैं आजाए वजू की चमक दमक से मैं पहचान लूंगा ये मेरे उम्मती है। मैंने कही आजाए वजू पे चमक है, चेहरे पे चमक क्यों है? वजह ये है कि तुम नबी को बेनूर नहीं नूर वाला मानते हो और आला हजरत की जबान में कहते हो मैं गदा तू बादशाह भर दे भी आला नूर का नूर दिन दूना तेरा दे डाल सबका नूर। बस 10-5 मिनट और चाहता हूं, अगर मिल जाए तो नहीं भाई लेना तो पड़ेगा, जिसके इलाके कुतबियत में हो उससे इजाजत जरूरी है, वरना पता चले कि अपनी कुतबियत का विलायत भी जाहिर है। तवज्जो है ना, छीन बहुत जल्दी ली जाती है। खैर अल्लाह सलामत रखे, मौलाना वासिफ साहब तो बहुत पुराने इमाम हैं आपके और एक अरसे दराज से बेफजल ही ताला बड़ी मेहनत कर रहे हैं और ये मेरे दौर से ही इमाम है, जब हम लोग पढ़ते थे तब भी यही इमाम थे, है ना? वो प्रैक्टिस का जमाना था, ये तजर्बे का जमाना। मैंने भी एक दो बार यहाँ तकरीर की है, नाते पाक भी पढ़ी है और मौलाना गुलाम मुस्तफ़ा साहब मुस्तफ़ा रज़ा साहब जो हैं इनकी मस्जिद जो है वो कौन सी है, कब्र तकिया मस्जिद, उसमें भी गया था मौलाना मोहम्मद अली साहब के दौर। अच्छा मौलाना हारून साहब बड़ी देर में तशरीफ़ लाए, बड़ी पाकीज़ा नस्बत है नाम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तवज्जो है, सरकार ताजुश शरिया नफर अल्लाह मरकदहू का उर्से पाक है तो एक दो बात और सुन ली। सरकार ताजुश शरिया ने पूरी जिंदगी वही काम किया है जो आला हजरत ने क्या किया वो बाद में बताऊंगा, पहले ताजुश शरिया ने क्या कहा वो सुन लीजिए। जहां में आम पैगामे शहे अहमद रजा ने, अब इमाम अहमद रजा खान का पैगाम क्या था, बहुत सारे पैगाम है, पूरे मसलक को मैं मुख्तसर अंदाज में अगर समेटू तो यूं कहूं उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द मैं दुनिया से मुसलमान गया। यह नतीजा है, पहले जानना है फिर मानना है और जानने और मानने के बाद जो रिजल्ट है लिल्लाहिल हम्द मैं दुनिया से मुसलमान गया। सरकार ताजुश शरिया पूरी जिंदगी मसलक आला हजरत की बोली बोलते रहे, उसी मसलक आला हजरत में एक अकीदा यह है कि मेरे नबी सारे नबियों के सरदार है, अल्लाह ताला ने
मुस्तफा जैसा किसी को नहीं बनाया है। इस पर आला हजरत की बहुत सारी किताबें, आला हजरत की बहुत सारे मज़ामीर और मफाहीम आपको मिल जाएंगे। एक किताब है तजल्लुल यकीन बे अन्ना नबीना सैयदुल मुरसलीन, उसकी एक हदीस जिक्र कर रहा हूं। फिर देखना आला हजरत के पैगाम को ताजुशरिया ने किस तरह आम किया है। आला हजरत रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इस हदीस को जिक्र किया और यह हदीस सैयदना सरकार अबू दाऊद सजिस्तानी की सुनने अभी दाऊद से ली गई है। और भी मुतअद्दिद कुतुबे हदीस में यह हदीस मस्कूर है। मेरे नबी इरशाद फरमाते हैं, लम्मा फरख्तो मिम्मा अमरनी बिहिल्लाहु तबारक व तआला मिन अमरिस समावाती फकुल्तु या रब्बी इन्नहु लम नकुल्लहु लम यकुन नबियुन कबली इल्ला वकद अकरमतहु जालता इब्राहिम खलीला व मूसा कलीमा व सखरता ले दाऊद अल जिबाला व ले सुलेमान अल रियाहा व शयातीना व अहयैता ले ईसा अल मौता फमा जालता ली काला अवलैसा आतैतुका अफजल मिन ज़ालिका कुल्ली फला उस्कर फी मौज़िन हत्ता तुस्कर माया औ कमा काला अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तवज्जो फरमाइएगा, मेरे नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मेराज की रात है, रब की बारगाह में मेरी मुलाकात है। कहा कि उसके बाद अल्लाह का हुक्म हुआ, महबूब आसमानों की सैर कर। मैं आसमानों की सैर करके फारिग हुआ, रब की बारगाह में मैंने अर्ज की, मौला मुझसे पहले जितने नबी तशरीफ लाए तूने सबको अलग अलग ब्यूटी, अलग अलग खूबियां, अलग अलग खसूसियात अता फरमाई। इब्राहिम को खलील तूने बनाया, मूसा को कलीम तूने बनाया, हजरत दाऊद के लिए पहाड़ों को ताबे कर दिया, जहां चाहते पहाड़ों को लेकर के चले जाते। ऐ पाक परवरदिगार, सुलेमान के लिए जिन्नात शयातीन और हवाओं को उनके ताबे कर दिया। पाकिस्तान की सरजमीन पर एक मिर्जा इंजीनियर है, मर्दूर बैठ करके आला हजरत के तर्जमे काला इफरीतुम मिनल जिन पर एतराज करता है और कहता है उसने तो हजरत सुलेमान को देखा था, वो तो सहाबी जिन था। लेकिन मौलाना अहमद रजा खान तर्जमा कर रहे हैं, देव सरकस सरकस देव ने कहा। आला हजरत ने तर्जमा किया काला इफरीतुम मिनल जिन, सरकस देव ने कहा। बोलो उसको सरकस कह दिया, वो तो सहाबी था। हमने कहा बदबख्त इतना याद रहना चाहिए, नबी को देखने से, मुतलकन देखने से कोई सहाबी नहीं बनता है, हालत ईमान में देख ले और ईमान की हालत में दुनिया से चला जाए तब सहाबी बना करता है। एक बात, दूसरी बात सरकार की हदीस है, मेरे नबी कहते हैं वसखरता ले दाऊद अल जिबाला वाले सुलेमान अल रियाहा वशयातीन। शयातीन का कलमा आया, ये तो सरकार खुद कह रहे हैं, अल्लाह तूने हजरत सुलेमान के हवाले उनकी कफालत, उनकी जिम्मेदारी, उनकी तस्खीर में उनके ताबे तूने हवाओं को भी किया था और सरकश शयातीन को भी किया। अब सरकार तो खुद कह रहे हैं उनको शैतान से ताबीर कर रहा है। इसका मतलब यह है कि हजरत सुलेमान के पास जितने जिन्नात रहते थे सब सहाबी नहीं थे, कुछ काफिर भी, कुछ काफिर भी। मसला क्लियर हो गया, और जब क्लियर हुआ तो आला हजरत ने वही तर्जमा कर दिया। इफरीत का कहीं भी देखेंगे देव होता है तर्जमा। अब जिसको उर्दू से इसे नहीं आती, जो अरबी के ग्रामर अरबी के मानी नहीं जानता है, ऐसे जाहिलों से दीन सीखने वाले भी गड़बड़ हैं और ये खुद भी गड़बड़ हैं। सरकार ने खुद फरमाया था दल्लू फा अदल्लू, और फरमाया था मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने यकूनु फी आखिरी ज़मानी दज्जालूना कज़्ज़ाबूना यातूनकुम मिनल अहदीसी बिमा लम तस्मउ अंतुम वला आबाउकुम फइय्याकुम वइय्याहुम ला युदल्लूनकुम वला यफ्तरूनकुम। सरकार ने फरमाया था मेरी उम्मत में आखिर जमाने में कुछ झूठे पैदा होंगे, मक्कार पैदा होंगे, तुम्हारे पास ऐसी ऐसी बातें लेकर आएंगे जो ना तुमने सुनी होगी ना तुम्हारे बाप दादा ने सुनी होगी, इसलिए उनसे बच के रहना और उनसे दूर रहना, कहीं वो तुम्हें गुमराह ना कर दे, फितने में ना डाल दे। बहरहाल मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने अर्ज की पाक परवरदिगार तूने सुलेमान अलैहिस्सलाम को हवा और शयातीन उनके ताबे कर दिए, हजरत ईसा के लिए मुर्दों को जिंदा किया। ये महबूब और मुहिब के दरमियान नाज का जुमला है, आप मत बोलना, ये महबूब और मुहिब की बात है। सरकार ने अर्ज की मौला फमा जाल तली मेरे लिए क्या किया है, मुझे कौन सी खूबी अता फरमाई है। आका करीम अलैहिस्सलाम से रब ने इरशाद फरमाया अवलैसा आतैतुका अफजल मिन ज़ालिका कुल्लिही, महबूब जो मैंने सारे नबियों को दिया था उससे बेहतर मैंने तुझे अता फरमा दिया है, और एक्स्ट्रा और इम्तियाजी खूबी तेरी यह
है कि जहां मुझे याद किया जाएगा मेरे साथ तुझे भी याद किया जाएगा। आला हजरत कहने लगे, लम याते नजीरों का फी नजरिन मिसले तू न शुद पैदा जाना, सरकार की तरह कोई नहीं आया है। इसी पैगाम इमाम अहमद रजा खान को जब मेरे पीर ने आम किया तो कहा मुस्तफाए जाते यकता आप है, यक ने जिसको यक बनाया आप है। समझ गए? आखिरी बात सुन लीजिए, निस्बतों का पासो लिहाज रखना। अल्हम्दुलिल्लाह ये सुन्नियों से कोई सीखे, हम तो वली की जात से भी प्यार करते हैं और वली से जो चीज मंसूब हो जाए उसको भी अदब से रखते हैं। और अदब से क्या क्या मिल जाता है, लंबी चौड़ी गुफ्तगू नहीं। आप जो शजरे में पढ़ते हैं खाना है दिल को जियादे नूर ईमा को जमाल शाहजिया मौला जमालुल औलिया के वास्ते, इसी से बरकत हासिल करके वाकिया गोश गुजार कर रहा हूँ। हैं कोड़ा जहानाबाद के अंदर बुजुर्ग हैं सरकार सैयदना शाह जमालुल औलिया, नाम जमाल था, और इनके वालिद मखदूम जहानिया जहाँ गश्त सानी के नाम से मशहूर है। और आपके आपके जो पीरो मुर्शिद हैं सरकार शाह जमालुल औलिया, ये कौन है पीरो मुर्शिद, उनका नाम है काजी जिया करके उनको बोलते थे, हजरत सरकार जियाउद्दीन उनका पूरा नाम था लेकिन काजी जिया जिया करके वो मशहूर थे। इनकी बारगाह में 14 साल के जब जमाल हजरत सरकार सैयदना जमालुल औलिया हुए, आपके वालिद ने कहा जाओ इस वक्त जियाउद्दीन का कमाल इल्मे रूहानी और बातनी ओजे सुरिया पर है, बुलंदी पर है, आसमान को छू रहा है, तुम उन्हीं के पास चले जाओ। अपने बेटे को वहां भेज दिया गया। अब शाह सरकार शाह जमालुल औलिया कौन है, वही है कि जिनका फैजान कालपी के बुजुर्गों को मिला है और कालपी के बुजुर्गों का फैजान महरेरा मुकद्दसा को मिला है और महरेरा मुकद्दसा का फैजान बरेली वालों को मिला है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, यही सरकार शाह जमालुल औलिया है। एक दिन अपने उस्ताद अपने शेख अपने मुरब्बी अपने पीर सरकार काजी जिया रहमतुल्लाह ताला अलैह के साथ पीछे पीछे हो लिए। आपने ईशा की नमाज पढ़ाई, जाड़े का मौसम तक घर में गए, जैसे ही पीछे पलट के देखा कि मेरे पीछे किसी के आने की आहट महसूस हो रही है तो कोई और नहीं सरकार सैयदना जमाल ही आ रहे थे। आपने कहा बेटा जाड़े का मौसम है, ओढ़ने के लिए कुछ है? कहा कि हुजूर मेरे पास तो नहीं है। आप अंदर गए, दोलाई निकाल के लाए, हमारे देहाती जबान में दोलाई कहा जाता है, वो डबल डबल यार लिहाफ की शक्ल होती है। बहरहाल उसको लाया और लाने लेकर आए और फरमाया लो बेटा इसको ओढ़ लेना। अब जरा तवज्जो करना, हम जब मरकज से मोहब्बत करते हैं तो मरकज की चीजों से भी मोहब्बत करेंगे, हम जब बुजुर्गों से मोहब्बत करते हैं तो उनकी जानिब मंसूब चीजों से कभी अदब एहतराम दिल में रखेंगे। हजरत काजी जिया पीरो मुर्शिद की मिली हुई दोलाई और लिहाफ को सरकार शाह जमाल ने अपने सर पर रख लिया और रख करके जाड़े के मौसम में पूरी रात खड़े रहे। जब समाजे फज्र का वक्त आया काजी जिया बाहर निकले, जब निकले तो हैरत में पड़ गए कि ये तो मेरा मुरीद यहां दरवाजे पे खड़ा है। कहा बेटा तुमने दोलाई ओढ़ी नहीं, अपने कमरे पे गई नहीं। कहा सरकार चला तो जाता मगर एक ख्याल पूरी रात मुझे सताता रहा। कहा क्या ख्याल था? कहा मेरे दिल में ये ख्याल था आपसे पूछने का मौका मिला नहीं और आपका दरवाजा खटखटा के दोबारा आपको परेशान करना, ये मेरी मोहब्बत ने इसको गवारा नहीं किया। कहा बेटा बात क्या है? कहा कि हजरत पूरी रात मैं ये सोचता रहा कि मैं किधर से इस दोलाई को ओढूं, कहीं ऐसा ना हो जिधर से मेरे पीर का पैर सर लगा हो उधर मेरा पैर लग जाए, ये कभी भी जमाल को गवारा नहीं हो सकता। इसलिए पूरी रात इस ख्याल में खड़ा रहा कि जब आपसे पूछ लूंगा जिधर आपके पैर लगे होंगे उधर पैर करूंगा, जिधर आपका सर लगा होगा उधर मैं सर कर लूंगा। जब आपने अपने मुरीद की ये गायते ताजीम और अदब एहतराम देखा, हाथ पकड़ा, मस्जिद में आए, फजर की नमाज पढ़ाई, लोगों को रोका और कहा गवाह हो जाओ अब ये जमाल नहीं इसको जमालुल औलिया बना रहा। तो आला हजरत भी कहने लगे तुझसे दर दर से सक से है मुझको निसे, मेरी गर्दन में भी है दूर का। फिर आला हजरत ने दुआ की कादरी कर कादरी रख कादरियों में उठा। आखिरी जुमला बता रहा हूं, उस वाकिये का लंबा चौड़ा वाकिया है किताब तफरीहुल खातिर फी मनाकिब शेख अब्दुल कादिर सैयद अब्दुल कादिर अरबली। अगरचे इसमें कुछ मुलाकात है मगर आला हजरत ने जब फतावा करामात गौसिया में और तर्दुल अफाई में इसका हवाला दे दिया तो शहजाद कौन होता है जो इसको पूरी तरीके से, हमारे इमाम ने जिनका हवाला दिया है वो भी हमारे नजदीक। सुभान अल्लाह की सदा तो बुलंद हो यार।
बुजुर्गों के नाम पे कम से कम इजहार मोहब्बत तो हो जाए। ऐसा नहीं कि आपके दिल से मोहब्बत निकली है, मगर कहीं इजहार भी जरूरी होता है ताकि उस इजहार पर कुछ गवाह बन। तवज्जो है ना। अरे भाई शैतान क्यों भागता है अजान से? अजान होती है तो सरकार ने फरमाया लहू दुरास, हवा खारिज करता हुआ भागता है और बहुत दूर चला जाता है। वो इसलिए भागता है कि कयामत के दिन मुझे पेश किया जाएगा, बोल इसने अजान पढ़ी थी मौज़िन ने, तो कहेगा हाँ, तो कहा मेरी गवाही से ये जन्नत में जाए और मैं सैयद हालिमनार बनकर। समझ में आई बात आपके? वो जहन्नमी बन जाऊं और मेरी गवाही से जन्नती बन जाए। तो फरमाया रसूल करीम अलैहिस्सलाम के दीवानों, जरा गौर करना, खाज सरकार सैयदना अब्दुल कादिर जीलानी की बात करो, इसी किताब के अंदर मौजूद है। गौसे पाक दरियाए दजला पे चल रहे थे, वलसमा को तुसल्लिमु अलैहि व तुकब्बिलु यदैहि व रिजलैहि, मछलियां निकल के सलाम करती थी, कदमों को चूमती थी, हाथों को चूमती थी। आखिर में मुसल्ला हवा में बिछाया गया, पीछे सफे लगी। गौसे आदम ने नमाज पढ़ाई, नमाज से फारिग होकर कादरियों दुआ क्या की थी? आपने कहा था अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिहक्की जद्दी नबीयिका व खियरतिका मिन खल्किका अल्ला तक़बिद रूहा मुरीदना व मुरीदत ली इल्ला अला तौबा। दुआ की थी अल्लाह मैं तुझे अपने नाना जान का वसीला देता हूँ, जो तेरे नबी हैं, तुझे तेरी मखलूक में सबसे ज्यादा प्यारे हैं। क्या मांगा? कहा मौला सिलसिला कादरिया में जितने भी मर्द जन मुरीद होने वाले हैं उनको मरने से पहले तौबा की तौफीक अता फरमा दे। आला हजरत ने राज को समझ लिया, दुआ की अल्लाह कादरी कर, कादरी रख, कादरियों में उठा। कदरे अब्दुल कादरे कुदरत नुमा के वास्ते। अब यहाँ देखिए पैगामे, जहाँ में आम पैगामे शाह अहमद रजा कर दे, पलट के पीछे दे के फिर से तजदीदे वफा कर दे। आला हजरत कह रहे कादरी कर, कादरी रख, दुआ मांग रहे, और ताजुशरिया दुआ का नतीजा बता रहे हैं। कहते अख्तरे कादरी खुल्द में चल दिया, अख्तरे कादरी खुल्द में चल दिया। अब पोरबंदर का सुन्नी कहने लगा हमारे लिए क्या, आप तो चल दिए हमारे लिए क्या। कहा तू कादरी रविश पे कायम रहे। और अगला मिसरा पढ़ खुल्द वाहे खुली हुई है और पेल है, खुल्द वाहे हर एक कादरी के लिए। इसलिए याद रखो सच्चे कादरी बनकर के जियो, कयामत के दिन अल्लाह क्या हाल फरमाएगा, बड़े पाकीज़ा हश्र होगा और आप हमारा हश्र हमारे बुजुर्गों के साथ होगा। कुरान कहता है यौम नदउ कुल्ला उनासिम बे इमामहिम, कयामत के दिन हर जमात को हम उसके इमाम के साथ उठाएंगे। कादरी झंडा होगा, हम कादरी उसके नीचे चले जाएंगे, हजरत इमाम आसम के मुकल्लदीन में शामिल होकर के जाएंगे। इसीलिए तो आला हजरत ने कहा तेरे गुलामों का नक्शे कदम है राहे खुदा, वो क्या बहक सके ये जो ये सुराग लेके चले। मसलक आला हजरत जिंदाबाद और सुन्नी मुसलमान पाइंदाबाद। मसलक आला हजरत पे कायम रहो, जिंदगी दी गई है इसी के लिए। मसलक आला हजरत सलामत रहे, एक पहचान दीने नबी के लिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है कि मौला ताला इस तकरीब की बरकतें हमें बेशुमार बेशुमार बेहद अता फरमाए और उसकी बरकत से मौला हम सब की मगफरत फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बी व अतूबु इलैह। कलमा शरीफ पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम।